बात कुछ ऐसी है कि आज तुम्हारा भाई बनाएगा चिकन फ्राई दुकान पे, जो कि पिछली वीडियो में अच्छा रिस्पांस दिया था आपने। फिर एक कस्टमर का कॉल था कि भाई हमें ना चिकन फ्राई दिखा दो बना के। मैंने कहा ठीक है, सब्सक्राइब कर उसके। और तुम्हारा भाई सुने ना, समय पहले प्याज में इसका के अच्छे से रेडी कर लेता हूँ मैं, नमक मिर्ची डाल के इसको मैरिनेट कर लेता हूँ 2 मिनट तक। उसके बाद अपने गैस चालू करके फ्राई पैन रख के उसमें तेल डाल देता हूँ। उसके बाद अपने खड़ा गरम मसाला जीरा डाल देता हूँ। उसके बाद अपना चिकन उसको अच्छा मैरिनेट करने के बाद उसको तेल डाल देता हूँ। फिर मसाले बना लेता हूँ। मसाला पानी में गलाने के बाद हो गए तो 2 मिनट उसके बाद इसको फ्राई पैन में डाल देता हूँ। और डालने के बाद उसको अच्छे से चला लेता हूँ। फिर मिर्ची अपनी नमक मिर्ची प्याज जो भी है उसको डाल देता हूँ। फिर 2 मिनट चलाने के लिए रख देता हूँ। नमक मिर्ची जो कम लग रही था वो वापस डाल देता हूँ। उसके बाद 5 मिनट के लिए ढकने के लिए छोड़ देता हूँ। छोड़ने के बाद अपना चिकन हो गया रेडी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए।